हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और मैं हूं आपकी दोस्त सुनीता। तो दोस्तों, जैसे कि सर्दी हो गई है। सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा कफ़ की प्रॉब्लम होती है। जो हमारी चेस्ट होती है वो ब्लॉक हो जाती है, बुखार आ जाता है। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जो कि आपकी ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगी और इसके साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा एनर्जी भी मिलेगी। बहुत ही अमेजिंग ये चीज़ है, एक बार आपको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसको बनाने के लिए आपको, देखिए मैं यहाँ पे आपको 2 चम्मच दिखा रही हूँ। ये छोटे वाला चम्मच मीडियम साइज़ वाला आपको लेना है। तो इसमें आपको एक फ्राई पैन में गाय का घी लेना है। दोस्तों, गाय का घी में अगर आप बनाओगे तो आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ये जो रेमेडी है ना, ये बहुत ज़्यादा पुरानी है। ये मेरे दादाजी, मेरे डैडी बनाते थे और बहुत ही जल्दी आराम आता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको एनर्जी भी भरपूर मात्रा में मिलेगी इससे। तो दोस्तों, जिससे मैंने 1 चम्मच लिया था गाय के घी का, देसी घी का, उसी से मैं 1 टेबलस्पून इसमें डाल दूंगी बेसन का। तो दोस्तों, बेसन बहुत ही अच्छा होता है इन चीज़ों को ठीक करने में। और इसके बाद 1 टीस्पून आपको डालना है हल्दी का। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी। तो इसके बाद आपको साबुत मिर्च लेनी है, जो ब्लैक पेपर होता है। इसमें बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। ये हमारे गले के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। जैसे गले में खराश आती है, बुखार हो जाता है, उसको ठीक करती है। तो यहाँ पे ये छोटी वाली मिर्च थी तो मैंने यहाँ पे 4 ली है, उसको आप कूट लीजिए। अगर आपके पास मोटी वाली मिर्च है, काली मिर्च है, तो आप 1 से 2 इसमें डालिएगा। तो ये थोड़ी छोटी मैंने आपको दिखाया तो मैंने 4 डाले हैं। तो इसके बाद आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करना है। लो फ्लेम पर इसको लगातार चलाते हुए पकाना है। 3 से 4 मिनट आपको लगेंगे दोस्तों। तो ये सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसको अगर आप रात में पीकर सोते हैं तो आपकी, अगर जैसे कि छाती जम जाती है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, तो वो बंद हो जाती है और गले में खराश बंद हो जाती है। और आपको इससे एनर्जी भी मिलती है। और जैसे कि घुटनों में दर्द होना शुरू हो जाता है, बदन में दर्द होना शुरू हो जाता है, उसको भी ये ठीक करती है। तो देखिए, इसके बाद यहाँ पे मैंने आपको दिखाया है 1 छोटा कप दूध का, उतना ही आपको लेना है। अगर आपने ज़्यादा बनाना है क्वांटिटी, आप उस हिसाब से डाल लीजिए ज़्यादा। तो अभी आप इसको एक हाई, जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए तब तक आप इसको लगातार चलाते हुए पकाएं। और इसके बाद हम इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो दोस्तों, इस तरह से अगर आप इसको पियेंगे, हल्दी वाला दूध तो आपने बहुत पिया होगा, बट अगर आप इसको पियोगे तो आपको डिफरेंट खुद दिखेगा। आपकी खांसी, आपका बुखार और आपका जो बदन दर्द सर्दियों में होता है वो सारा कुछ चला जाएगा। और उसके बाद आपको इसमें डालना है हनी। तो हनी जो है आप प्योर ही लीजिएगा और मिलावट वाला मत लीजिएगा। और इस तरह से इस ड्रिंक को आप पीजिएगा, गरम गरम पीजिएगा। रात में, सुबह आप पी सकते हैं। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको डेफिनेटली इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क मिलेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।